voice call, it may be some economy of a country, it may be anything in applications. Okay, so we just leave that part. Suppose we have a function y is equal to f of x. What is the problem? We want a function. हमें एक function चाहिए basically. क्या चाहिए हमें? एक function चाहिए which can calculate for us, जो कि हमारे लिए calculate कर सके slope of tangent line. ये problem है main. We want a function which can calculate for us. Function given, ये तो given है. हमें एक दूसरा formula चाहिए, एक दूसरा function चाहिए जो कि हमारे लिए tangent lineों की चढ़ाइयाँ calculate कर सके. ये एक काम है basically. So we want a function which can calculate for us slopes of these tangent lines, because these tangent lines help us to analyze, to study this function. So we are interested in their slopes basically. Let us denote it by f prime of x. We want formula for this function, for this function. What this function will give us? Slopes of tangent lines. We will put values of x. What we will do? We will put values of x and it will return slopes. तो हमें इसका formula चाहिए कि इसका formula क्या है जो कि हमें tangent lineों की चढ़ाइयाँ दे सके, slope दे सके. Here I am repeating these words again. We need a function, we need a formula, a function f prime of x which can calculate for us for any x. We will plug any input over here and it will return slope of the tangent line at that point. We will plug any x and it will return the slope of the tangent line at that point. We will put any x and it will return the slope of the tangent lines. ये पूरा एजेंडा मैंने आपको बता दिया. हम ऐसे फंक्शन की ज़रूरत है कि हम उसको x को तब्दील करते जाएं और वो हमें टेंजेंट लाइनों के स्लोप पे देगा. तो हमें एक ऐसे फंक्शन की ज़रूरत है, एक ऐसे स्लोप मशीन की ज़रूरत है. सारे एजेंडा मैंने आपको बता दिया खुल कर. अब कोई बात नहीं जो मैं आपसे छुपाऊँ. ये सारी बात है. ये हमें एक फंक्शन चाहिए. इसका फार्मूला हम कैसे डेराइव करेंगे और सर इसमें लिमिट का क्या किरदार है? लिमिट कहाँ चला गया? लिमिट आ जाएगा तो दोनों चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, लिमिट और अलग के फजल से डेरावेटिव भी. ठीक है, तो पास किया. What is step number two? Step number two, step number what? Sir, what was step number one? Step number one was we were having some input. We were having a tangent line, blue. We are interested in its slope. हमें उसकी चढ़ाई के लिए फार्मूला चाहिए. ये step one था बच्चों. Sir, step two क्या है? Introduce a point x plus h. हमने इस तरह किया. This is fixed. This is fixed. हमने इसमें कोई h, 1, 2, 3 h हमने इसमें जमा. We have added h with this. So we are now having x. This is fixed. This is some number like 1, 2, 3. We arrived at a new point. Now we have two points. Do remember what is the agenda? We want to have a formula, a function which can calculate slope of this blue line. Okay. Now we have two points to solve this problem, to get this formula. Okay, this is x plus h. Very simple. Now, this is point number one. This is point number two. So this is graph. Join them. We got a line. Call this L1. This is secant line. What is this? Sir, what do you mean by secant line? We are hearing for the... yes. A line which intersect a curve at two or more than two points. So this is L1. Okay, sir, we got it. You are interested in its slope. You have introduced a new point. We are having now two points and we are having a new line in black. We have called this as L1. Right, sir, we get it. Sir, what is next? Now we know from elementary classes what is the formula for the slope of this secant line. This is output of our difference. Look, this is the first output. I'm sorry, I'm using the blue. I should not use the blue. I should use the black. This is f of x, output at function of at x, and output of the function at x plus h is f of x plus h. Sir, what is the formula? Can you recall us from FEC? Yes, I can do it for you people. Output of our difference divided by input of our difference. This is the formula for the slope of the secant line. We remember from first year. So f of x plus h, right, sir? We know this formula. X is cancelled, yes. So this is actually formula which will calculate slope of L1. But we are not interested in slope of L1. We are interested in the slope of the tangent line. Yes, you are right. But this formula will help us
to arrive the formula of the, sir, how? See, I'm going to tell you, very easy, very easy. I have told you this point is fixed. This is fixed. H, now is gap, H is a gap. Is gap ko thoda sa chota kar lein. H is a gap. Isko thoda sa chota karenge, ye point kareeb aa jayega. It will come near when H is, the gap is reduced. So we have X plus H over here. X plus H yahan aa jayega. ठीक है, अब x प्लस एच यहाँ आ गया, सर इसे क्या हो जाएगा? यस, कोई इस देखो हमारे पास ग्राफ पर उसके बजाय पॉइंट यहाँ, वी विल हैव पॉइंट ओवर हेयर, राइट सर? सिंपल, वेरी सिंपल, यस सर. व्हाट विल हैपन? वी विल हैव अ सेकंड, अ न्यू सेकंड लाइन ओवर हेयर. यू कैन सी दिस इज L2, यस सर, राइट सर. ओके, वी गॉट L2. सर व्हाट इज दिस फार्मूला? द सेम आउटपुट, द सेम आउटपुट इज द सेम, the new output f of x plus h, output o ka difference divided by input o ka difference, again x x will cancel, we will get h. ab humne h ko kam kiya, gap ko main kam karta ja raha hu. sir kyun kam karte ja rahe? kyunki mujhe iska formula chahiye, we need formula for that, which is very simple. okay, see, h, make this gap more small. suppose we arrive at this, I'm reducing h, गेप को मैं जीरो के बाद, सर क्यों? आई वॉन्ट टू डिराइव द फार्मूला फॉर द टेंजेंट लाइन यूजिंग द फार्मूला ऑफ द, हमारे पास टेंजेंट लाइन का फार्मूला नहीं है, हमारे पास सेकंड लाइन का है, उसकी मदद से मैं इसका फार्मूला डिराइव करना चाह रहा हूँ. तो मैंने गेप को मजीद कम किया, मैं यहाँ आ गया हूँ. अच्छा, तो इसकी वजह से ग्राफ पर नया पॉइंट, वी विल हैव अ न्यू पॉइंट ऑफ द ऑन द ग्राफ ओवर हेयर, एफ ऑफ एक्स प्लस एच आउटपुट, यू कैन सी. Sir, what is this? Now we have another secant line. This you can see. This is your L2. L2, yes. L3. This was L2. L1 was something above. So here you can see that the secant line approaches to basically the tangent line. Wo uske kareeb ja rahe. Achha, sir, what is the formula of L3? Slope of L3 is the same. Output of the difference divided by input of the difference. सर व्हाट विल, व्हाट इज द नेक्स्ट, व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेप? डिक्रीज द गैप, गैप को मजीद डिक्रीज करो. अच्छा सर कर लेते हैं, वी हैव एक्स प्लस एच ओवर हेयर, दिस इज फिक्स, वी हैव पॉइंट ओवर हेयर एंड दिस इज फिक्स, दिस इज द सेकंड लाइन, दिस बिकम मोर नियर टू द टेंजेंट लाइन, दिस इज एल फोर. सो स्लोप ऑफ एल फोर इज अगेन द सेम, एफ ऑफ एक्स प्लस एच minus f of x divided by h. Sir, what is this? For example, what is the purpose of this? Now please, you with me. Second line, mujhe bataye, second line, the second line approaches to the tangent line. This is the main sentence I want to ask from you. Ab mujhe ye bataye, second line mein naye naye bana raha hu, wo tangent line ke kareeb ja rahi hai ki nahi? Dekho, line is tarah thi, dekhiye, wo rafta rafta ye second line ka jo rujhan hai, wo blue line ki taraf ja rahi hai. Dekhiye सर, उसका क्या मतलब हुआ? मतलब इसका क्या, मतलब इसका ये है, हाँ मतलब इसका ये है कि h जितना हम गैप को कम करेंगे तो ये स्लोप, ये तो स्लोप सेकंड लाइन ओके देगा, मगर जितना हम गैप कम करेंगे ये टेंजेंट लाइन का स्लोप हमें दे देगा. तो सर इसका क्या मतलब? इसका मतलब ये हुआ कि हम टेंजेंट लाइन का ये जो स्लोप कैलकुलेटिंग का जो फंक्शन है, हम इसको हासिल कर, अभी ये जुमला आप नहीं देख रहे, ये लड़की आप प्लीज़ बच्चे तवज्जो फरमाएं, इस डायग्राम से हमने क्या सीखा? अहम जुमला है ये, तो सेकंड लाइनों के स्लोप थे ना, टेंजेंट लाइन का स्लोप मैंने एफ प्राइम से डिनोट किया है, इसका फार्मूला हम हासिल कर सकते हैं इसी से, मगर अगर हम इसमें एच को जीरो के जितने करीब ले जाऊं तो ये इनका स्लोप हमें क्या देगा? इसका स्लोप मुझे टेंजेंट लाइन का स्लोप देगा. ठीक है, तो मैं इसको एक फाइनल टच देता हूं, फिर मैं डेरिवेटिव को दोबारा इस तरह ज्योमेट्रिकली आपको एक्सप्लेन नहीं करूंगा. ठीक है बच्चों, सर जल्दी 5 मिनट जी. व्हाट इज द टारगेट? टेंजेंट लाइन के स्लोप के लिए हमें फार्मूला चाहिए. फार्मूला ये है, दिस इज द टारगेट, कि यार इसका क्या सबूत है हमारे पास कि डेरिवेटिव जो कि हमें टेंजेंट लाइन के स्लोप पे देता है, इसका ये फार्मूला, इसका सबूत क्या है, ये कहाँ से आया है? आप ये क्लास में आप मास्टर हो जाएंगे, बस पता चल जाएगा, अच्छा ये इस तरह आया है, बना है मैकेनिज्म, ये इस लिमिट मैकेनिज्म से हम इसको हासिल करते हैं. मैं हासिल भी कर लूँगा, एग्जाम्पल ले लूँगा, मगर कहाँ से आया है ये वो बता रहा हूँ. तो उसका प्रूफ ये है
कि हमें इस ब्लू लाइन का स्लोप चाहिए, एक फार्मूला चाहिए उसके लिए इस तरह। तो उसको हासिल करने के लिए हमारा स्टेप नंबर टू ये था कि हमने इसमें एच का इजाफा किया, इस वाले फिक्स पॉइंट में एच का दो पॉइंट्स हो गए। तो सर दो पॉइंटों का क्या फ़ायदा? उससे ये फ़ायदा हुआ कि ग्राफ पर दो पॉइंट्स आ गए और हमने एक सेकंड लाइन को ड्रा किया एल वन को। सर क्यों? क्योंकि उसके फार्मूले की मदद से हम टेंजेंट लाइन का फार्मूला डेराइव। उसके स्लोप का सर फार्मूला क्या है? वो तो एफ ई सी से हमें याद है, आउटपुटों का डिफरेंस डिवाइडेड बाई इनपुटों का डिफरेंस। एफ ई सी से हमें याद है एफ ऑफ एक्स टू माइनस एफ ऑफ एक्स वन डिवाइड बाई एक्स टू माइनस एक्स वन। तो वो ये वही फार्मूला है एफ ई सी का। अच्छा सर, तो इसे ये आ गया। हाँ सर, अब क्या करेंगे? गैप को कम करते जाओ जीरो के करीब। सर इससे क्या होगा? क्योंकि सीकेंड लाइन है टेंजेंट लाइन की तरफ जाएंगे तो उसके जो न्यूमेरिकल वैल्यूज़ हैं वो भी इसके स्लोप के करीब जाएंगे। ज्योमेट्रिकली भी वो करीब हो रही है और न्यूमेरिकली भी करीब हो रही है। ज्योमेट्रिकली भी करीब हो रही है और न्यूमेरिकली भी करीब हो रही है। न्यूमेरिकली स्लोप है, हाँ बस ये जुमला। हाँ हाँ मैं उसमें अब ये आ गया। अब मैंने एच को मजीद कम किया। तो सर क्यों कम किया? क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि सेकंड लाइन है रफ्तार रफ्तार टेंजेंट लाइन की तरफ जा रही है, उसका मज़र वो उसकी बिहेवियर है। जब मजीद कम किया तो सेकंड लाइनों का रुझान टेंजेंट लाइन की तरफ है। कम इसलिए कर रहा हूँ, मजीद कम करो मजीद कम करो, तो हम ये देख रहे हैं कि सेकंड लाइन टेंजेंट लाइन की तरफ जा रही है। तो सर हासिल क्या हुआ? इससे हासिल ये हुआ कि आप जो फार्मूला है, सर किसका फार्मूला? सेकंड लाइनों का फार्मूला। अगर आप सेकंड लाइन के फार्मूले में एच को जीरो के करीब ले जाओ तो ये आपको आपको एक फार्मूला मिल जाएगा और वो फार्मूला टेंजेंट लाइन का फार्मूला होगा, उसका स्लोप आपको देगा। क्योंकि ज्योमेट्री के लिए हमें नजर आ रहा है कि जैसे जैसे हम एच को कम कर रहे हैं सेकंड लाइन है टेंजेंट लाइन बन रही है। तो न्यूमेरिकली भी अगर हम उसके फार्मूले पर एच जीरो के करीब ले जाएं तो उसे जो स्लोप आएगा वो टेंजेंट लाइन का स्लोप होगा। ये सारी बातें जो मैं आपको बताना चाह रहा था बच्चों, तो ये फार्मूला इसके बैकग्राउंड में। अब सर इसका तर्जुमा बताएं, इसका तर्जुमा ये है कि स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन इज लिमिटिंग वैल्यू ऑफ स्लोप ऑफ सेकंड लाइंस। ये उसका तर्जुमा है। स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन इज ए लिमिटिंग वैल्यू ऑफ स्लोप ऑफ सेकंड लाइन। बस बात खत्म। इसमें क्या बड़ी बात है? दो स्टेप। अब ये आपके सामने आ जाइए, उसका फार्मूला बना है। बस लिमिट मैकेनिज्म से डेरिवेटिव का फार्मूला बना है। प्रोडक्ट रूल, पावर रूल, कोशेंट रूल सारे इसी से डिराइव हुए हैं। तो ये उसके पीछे बैकग्राउंड था जो मैंने आपको बता दिया। कोई बड़ी बात तो नहीं इसमें? क्या बड़ी बात? कुछ भी नहीं इसमें। सेकंड लाइन ए ली टेंजेंट लाइन की तरफ जा रही है तो उनके स्लोप भी टेंजेंट लाइन के स्लोप की तरफ जाएगी। बस ये दो बातें। सेकंड लाइन किसकी तरफ जा रही है? टेंजेंट लाइन की तरफ। तो उनकी स्लोप भी किसकी तरफ जाएंगे? स्लोप ऑफ द टेंजेंट लाइन। बस ये बात है और कुछ दो बातें बस बता दी मैंने आपको। और क्या आपको बताऊँ? यही बात है।